सोच रहे हैं? मैं डिप्रेशन में चला गया? अरे नहीं, वो तो मैं ये सोच रहा था कि जो मैंने पिछले ब्लॉग में कहा कि साउंड में कुछ गड़बड़ी लग रही है, उसको सुधारना पड़ेगा, तो आज अपन वही सुधारेंगे। अभी मैं एमपी नगर जाऊंगा, माइक लेकर आऊंगा, फिर उसको टेस्ट करके देखेंगे अपन कि सही है कि नहीं। अगर सही नहीं लगा तो उसको वापस कर देंगे। क्या आपको लग रहा है ज्यादा अच्छे से लाइट आ रही है मेरे ऊपर? लगना चाहिए, क्योंकि मैं ट्यूबलाइट के सामने खड़ा हूँ। अभी बिल्कुल अंधेरा हो गया। ऐसा जब होगा जब मैं वहां पे बैठूंगा, वो और वो इकलौती जगह है जहाँ पे मैं बैठ के आपको बातें बता सकता हूँ फिलहाल। तो जब मैं उधर बैठूंगा तो ये ऐसी हो जाएगी, इसलिए हमें एक लाइट की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो अब एमपी नगर जा ही रहे हैं तो वो भी ले आएंगे, ठीक है ना? तो अभी चलते हैं, कपड़े चेंज करेंगे, फिर जाएंगे एमपी नगर, फिर वहां से आकर मिलते हैं। हाँ तो भैया घर आ चुके हैं, और माइक तो हमें मिला नहीं। माइक मिला था लेकिन मुझे जैसा चाहिए था वैसा मिला नहीं, और जो मिल रहा था वो चल नहीं रहा था। परेशानियां थी उसमें, लेकिन वो नहीं मिला तो कोई बात नहीं, लाइट तो मिल ही गई है। ये लाइट लेके आया हूँ, वहां रखूंगा और बैठ के अपन व्लॉगिंग करेंगे। क्या करेंगे? व्लॉगिंग। तो इसको चालू करके देखते हैं। हाँ तो अभी मैंने ये ट्यूबलाइट बंद कर दी और यहाँ पर एक लाइट लगी है, उसको चालू कर दिया है। अब अपन इसको देखते हैं। वन टू थ्री, थ्री थ्री। बढ़िया है। मैं इसको जरा उधर रख के देखता हूँ। परफेक्ट। तो ये लाइट तो अच्छी है। अब जो भी अपन की बातें होगी वो यहाँ पर होगी। मैं उस देखूंगा कि ये पीछे का कुछ अगर बैकग्राउंड और चेंज हो सकता है तो मैं करूँगा, कि बैकग्राउंड अच्छा होना चाहिए। तो ये अपनी लाइट, और ये अब ऐसी रहेगी कुछ दिनों तक। तो ये टेबल अपनी व्लॉगिंग सेटअप का हिस्सा बन जाएगा, और यहीं पे बैठे बैठे बातें होंगी, सब करनी होगी। जब मेरा ये कंप्यूटर है, इसका भी अभी कुछ काम नहीं है, इसमें अपन कुछ और काम कर लिया करेंगे अगर कुछ होगा तो। इन फ्यूचर, फ्यूचर। हाँ तो लाइट मिल गई, माइक नहीं मिला। माइक ऑनलाइन आएगा, लेकिन ऑनलाइन वो ज़्यादा महंगा आएगा। उनके पास भी अच्छी क्वालिटी के थे, फिर वो हज़ार हज़ार रुपए वाले थे। और कंपनी का नाम आज तक सुना नहीं था, तो ऐसे ही हर कुछ तो ले नहीं सकते हैं। इस कंपनी का नाम भी नहीं सुना, लेकिन लाइट तो चाहिए थी, लेकिन कोई सी भी ले लो। माइक तो अच्छा होना चाहिए, हमेशा के काम आएगा। हमेशा के नहीं तो कुछ दिनों के तो आएगा। तो माइक में फ्लिपकार्ट या अमेज़ोन में देखूंगा कोई अच्छा मिल जाए। अच्छे तो मिलते हैं जो रोड के होते हैं, लेकिन वो 5-6 हज़ार रुपये के होते हैं। कोई दिलाना चाहे तो दिला सकते हैं, मैं मना नहीं करूँगा, दिला दूँ, क्या जाता है, माइक ही तो है। और उसके साथ कोई अच्छा सा मोबाइल या कैमरा भी दिला देना।
लैपटॉप भी चलेगा। हाँ तो ठीक है, लाइट ले आए, माइक मिला नहीं, कोई बात नहीं, फिर बाद में देखेंगे। हाँ तो मैं बता दूँ कि गर्मियों की छुट्टियाँ अब ख़त्म हो गई हैं, सैड टू से, लेकिन हो गई है। स्कूल नहीं खुले हैं, मतलब ट्यूशन वाली छुट्टियाँ ख़त्म हो गई हैं। अब से ट्यूशन वाले दिन शुरू। अब फिर से आप देखेंगे कि मैं सुबह उठा, ट्यूशन गया, शाम को ट्यूशन गया, फिर ट्यूशन गया, फिर वापस आया, बस यही चलेगा अब तो। कुछ दिन नहीं, कुछ महीने। क्या कर सकते हैं, 12th में हूँ, कोचिंग जाना भी ज़रूरी है। तो यही थी आज की छोटी सी एक वीडियो, ज़्यादा कुछ नहीं था, जो करना था वो कर नहीं पाए। फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, गुड बाय। I'm alright, man. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.